वेलकम बैक टू माय किचन। आज मैं इस वीडियो में आपके साथ ऐसे फूड शेयर करूंगी जिसे कंज्यूम करने के बाद आप इस सर्दी में अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा ठंड में हमें सर्दी जुकाम बुखार बहुत जल्दी से हो जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ठंड की शुरुआत में ही खा लिए ये 5 फूड तो पूरे सीज़न नहीं लगेगी ठंड। सर्दियों के आते ही हम अपने शरीर को गर्म रखने के लिए हीटर और कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन स्वस्थ रहने के लिए इतना ही काफ़ी नहीं है। इसके लिए हमें खाने में कुछ ऐसी चीज़ों को शामिल करना होगा जो हमें अंदर गर्माहट दे। अगर आप अपने शरीर को अंदर से गर्म रखना चाहते हो तो इसके लिए आपको अपनी डाइट में कुछ ऐसी चीज़ें शामिल करनी होंगी जो न सिर्फ आपको एनर्जी दे बल्कि बीमारियों से भी आपको दूर रखे। इनके सेवन से आपको सर्दी जुकाम थकान और कई तरह की समस्याओं से निजात मिल सकता है। यहाँ तक कि इनके सेवन से आप फ्लू इन्फेक्शन से भी बच सकते हैं। सर्दियों में ये चीज़ें आपको देगी गर्माहट। सबसे पहले है शहद। स्वाद में मीठा और पोषक तत्वों से भरपूर शहद का सेवन सर्दियों के दिनों में बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। ये न सिर्फ हमारे शरीर को ऊर्जा देता है बल्कि हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने के साथ साथ मजबूती भी प्रदान करता है। इसके सेवन से गले में हुई खराश को भी दूर किया जा सकता है। दूसरे नंबर पर है देसी घी। देसी घी में फैटी एसिड पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है जो हमारे शरीर के तापमान और गर्मी को संतुलित बनाए रखता है। सर्दियों के मौसम में भी घी का नियमित रूप से सेवन करना बहुत फायदेमंद सिद्ध हो सकता है। तीसरे नंबर पर है गुड़। गुड़ की तासीर गर्म होने के कारण इसे भी आप सर्दियों के मौसम में अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं। गुड़ में भरपूर मात्रा में कैलोरी पाई जाती है। इसका इस्तेमाल आप मीठे पकवान बनाने में भी कर सकते हैं या इसे ऐसे भी खा सकते हैं। गुड़ के सेवन से पाचन तंत्र भी मजबूत होता है। चौथे नंबर पर है दालचीनी। सर्दियों में दालचीनी का सेवन बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। इसके सेवन से शरीर का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है जिसके कारण शरीर में गर्माहट पैदा होती है। अगर आपको खांसी की समस्या है तो आप दालचीनी का पानी भी पी सकते हैं। 5वें नंबर पर है सरसों। सरसों में एक ऐसा कंपाउंड मौजूद होता है जो मनुष्य के शरीर के तापमान को बेहतर रखने की प्रक्रिया को बढ़ा सकता है। शरीर को गर्म रखने के लिए आप सरसों और सरसों के तेल का सेवन कर सकते हैं। मैं आशा करती हूँ कि मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।